दोस्तों आज मेरा पास है एक TVS स्टार सिटी प्लस। इसका इंजन साउंड प्रॉब्लम है, देखिए। देखिए कितना साउंड है। इसका टाइमिंग चेंज का साउंड है, टाइमिंग चेंज को चेंज करना पड़ेगा। तो कैसे चेंज, तो टाइमिंग चेंज कैसे चेंज करता है मैं आप लोगों को खोल के दिखाता हूँ, ठीक है। टाइमिंग चेंज को चेंज करने के लिए ये सब खोलना पड़ेगा, इसको खोलना पड़ेगा, इसको खोलना पड़ेगा। तो मैं खोल के हम दिखाता हूँ। तो फाइनली इस कवर को हम खोल दिया। अभी इसको खोल दिया, इसको खोलेंगे, टाइमिंग स्पॉकेट को निकालेंगे और मैग्नेट को निकालेंगे, फिर टाइमिंग चेन हमारा निकलेगा। तो चलिए हम इसको निकाल के पुलर की मदद से 17 mm नाट को खोल के पुलर की मदद से खोलेंगे। तो चलिए, ये मेरा हाथ में है पुराना वाला टाइमिंग चेन, ये ख़राब हो गया, इसके कारण साउंड होता है। तो इसको चेंज करेंगे। वॉशिंग कर लिया हमने, नया वाला दिखाएंगे। अभी नया वाला जो है, ये नया वाला है TVS का जेन्युइन। देखिए ये नया वाला है और ये पुराना वाला है। अभी इसको लगाएंगे यहाँ पे। तो लगाने के बाद में आप लोगों को दिखाता हूँ। तो यहाँ पे एक टाइमिंग है, T का मार्क होता है, इसको यहाँ पे रखना है, इस होल के अंदर में देखना है। शायद देख नहीं पा रहे होंगे आप लोग। तो अभी यहाँ पे टाइमिंग है, जो ये डॉट है इस कट में मिलना चाहिए, तो टाइमिंग बराबर होगा। तो अभी मिला दिया। अभी टेंशनर लगाना बाकी है। ये है टेंशनर, टाइमिंग से इनको खींच के रखता है ये। इसको लगाता हूँ यहाँ पे। चलिए लगाने के बाद में आप लोगों को दिखाता हूँ। तो इसको लगा दिया, ये बोल्ट को टाइट कर दिया। अभी इसको कवर को लगाएंगे, स्टार्ट करके दिखाएंगे आप लोग। तो अभी फाइनली गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, देखिए। तो अभी देखिए क्या स्मूथ साउंड है, कितना स्मूथ है साउंड, कोई साउंड नहीं है। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो को अच्छा लगा तो मेरा चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और किसी दूसरे मैकेनिक के पास जल्दी से जल्दी शेयर कीजिए, क्योंकि मेरे चैनल में इस तरह के वीडियो हर दिन आते रहेंगे। थैंक यू वेरी मच, ऑल द बेस्ट, अस्सलाम वालेकुम।